and I were just chilling, talking, having our first conversation as an ideal match. We have all these powers now. I feel like yeah. We do it. We do it now. Yeah. We had that connection. We both had feelings for each other, and we are an ideal match now. The thing is, she came. She's doing is she's telling me ki, you know, mereko bahut target kar rahe hain Nikita aur Samruddhi ka group, though I'm friends with them, aur Cat ke sath milke inhone apna aap ek alag unity bana liya hai. Kal aate hi jaise room session se hum aaye, to she took me away. Theek hai? Yeah, she took me away, and us time pe she was like, you know what, ab main nahi bataungi ki kisne kya kya bola hai. But let me tell you, Nikita aur Samruddhi tere bare mein jo itni bakwas kar rahi hai, maine wo tumhe aake batai, nahi batai na. Wow. And I was like, unne, I want to ask you one thing. You said to me in the morning, jo cheez Nikita ne boli hai mere bare mein, wo aap mujhe nahi batane wali. But she said, bataungi. Yeah. But she said something very bad about me. Yeah. Bata. In the pool. Not bad about you. She said, bad is as in, she said ki, you know, she doesn't know how to perform. I swear, she doesn't know how to perform. Oh, you did not say that. No, I know you don't say any. Kita, listen. I will back your face right now. Because you create misunderstandings at all times. Yesterday, before that, she said you don't know how to perform. She said she does. She just know how to chit chat here to make fun. I did the chit chat. Oh, oh my God. I said the character that she had in Roadies that I have heard from people was a very fun element. She had a very fun element on the show. You know, she doesn't know how to crack perform. Jokes. Would crack. One Bro, second. Listen. I'll be dumb enough one second. To say such things. Would I'll crack be dumb jokes. Enough. So, उसने पानी मेरे पे मारा. लड़ाई हो गई. Spoiled brat. Bhumika, you need to get your head out of the gutter because you are disgusting. I was emotional ki yaar mujhe nahi ladna tha, but I felt good that now I know I have to take a stand for myself. I know kaun mere saath hai, kaun mere saath nahi hai. तो वो सामने से टन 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 आज का चैलेंज बहुत ही सिंपल है. इट्स कॉल्ड पेंटर पंची. पेंटर पंची. पेंटर पंची. हमारे लवबर्ड्स यहाँ पे आ चुके हैं, लेकिन हमें एक कैनवस की जरूरत है. या सीरियसली. और एक नहीं, बहुत सारे कैनवस की जरूरत है. बॉयज, आज आप लोग एक कैनवस होंगे. लड़कियों को, लड़कों को अपने प्यार में रंग देना है. ये अलग अलग राउंड्स में होगा. पहले राउंड में लड़कों, आपको बहुत सीरियसली, बहुत फोकस के साथ, बहुत इंटेंसिटी के साथ सिर्फ खड़े होना है. यू बी स्टैंडिंग. और लड़कियां आएंगी और पहले राउंड में वो आपको अपने प्यार से रंग देंगी. जस्ट विद देयर हेड्स, देयर फेदर्स, देयर हेड. सेकंड राउंड में वो इस्तेमाल करेंगी अपनी पूंछ. उसके अगले राउंड में वो इस्तेमाल करेंगी अपने हाथ. दिखाइए अपने हाथ. और फोर्थ राउंड में वो सब कुछ इस्तेमाल कर सकती हैं. ऑलराइट. हर राउंड के बाद हम ये देखेंगे कि जिस लड़की का प्यार का रंग कैनवस पर सबसे कम है, वो दो लड़कियां हर राउंड में बाहर हो जाएंगी. Which means, ladies, that you have to get the most amount of paint on the boys to stay in the game. पहले राउंड में दो लड़कियां बाहर, उसके अगले राउंड में एक एक लड़की बाहर.
जो दो लड़कियां बच जाएंगी वो दो लड़कियां ये चैलेंज जीत जाएंगी। ऑलराइट, हैव फन। 3, 2, 1, गो। सारी लड़कियां पेंट उबा के हमारी तरफ एक खुले सांड की तरह भागती हुई आई थी। टुन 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 टुन। भाई यहाँ पे ब्रेक लगानी है भाई, इतनी तेज मत भागो, अंदर ही घुस जाओगे क्या पूरा ब्रश लेके। पंछी प्रेम का तितली फंसा गया, चुपके से आके आंखें मिला के मिसरी फंसा गया। चैलेंज इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग था कि एक मोमेंट ऐसा था कि मेरा मन कर रहा था कि मैं भी किसी तरह भाग के वो विंग्स लगा के वो चैलेंज कर लूँ। Stop! Come back, girls. She was headbutting me. अरे छेल दिया यार, literally छेल दिया यार. Boys, looking good. लास्ट राउंड, तीन पेंटर पंचीज, बहुत सारे कैनवसेस जो एकदम क्लियर हैं, सिर्फ एक लड़की यहां से हारेगी, जो बाकी की दो लड़कियां बच जाएंगी, दे विल विन दिस सिल्वर कनेक्शन चैलेंज। You guys ready? Yes, sir. Panchhi is ready? Yes, sir. तो इस लास्ट राउंड में लड़कियां कुछ भी यूज करके हमें पेंट कर सकती थी, विंग्स, हेड ब्रश, बैक ब्रश, कुछ भी, एंड हम लड़के नहा के वापस रेडी हो गए थे लड़कियों से पेंट करवाने। 3, 2, 1, गो। Monica, good, good, good. You have 2 minutes. जल्दी, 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 रिया, जल्दी। बहुत ज्यादा टेंशन हो रही थी हमको क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि दूसरे ग्रुप के लोग जीत जाए, सो वी वर जस्ट होपिंग कि निकिता जीते। लास्ट राउंड से पहले सब लड़कों ने अपना पूरा जो कैनवस था उसको एकदम साफ कर दिया, लेकिन उसके बाद भी सनी, दिस इज अमेजिंग, इन वन राउंड दीज थ्री पेंटर पंचीज कमाल कर दिया उन्होंने। गाइस टर्न अराउंड ऑल ऑफ यू। Guys, turn around. All right, आज के सिल्वर कनेक्शन चैलेंज के विनर्स हैं अदिति एंड निकी। खुशी हो रही थी कि मैं बच गई हूँ, मैंने आज परफॉर्म किया है और मैं जीत भी गई हूँ। मैं बहुत खुश थी दैट आई वन एंड दैट आई प्रूव्ड अ पॉइंट कि आई कैन परफॉर्म, सो गाइस आई डिड परफॉर्म। हार्ड लक रिया, पिंक इस राउंड में सबसे कम था। आई वाज सो स्केयर्ड कि अब तो मैं गई, आई वॉज ऑलवेज द टारगेट एंड अब तो मैंने परफॉर्म करके अपने आप को सेव भी नहीं करा, तो मैं बहुत डरी हुई थी एंड आई वॉज कॉर्नर्ड। एक दिन में कितना कुछ चेंज हो जाता है। निकिता ने कल बोला था कि इसने आज तक परफॉर्म नहीं किया, इसको मौका दो, शी परफॉर्म, उसमें जीत नहीं पाई बट शी स्टिल परफॉर्म रियली वेल। लेकिन आज निकिता, यू परफॉर्म एंड यू वन। अदिति, आज से पहले कभी जीते यहां पे स्पेशला में? वेल डन, इट्स अ फर्स्ट फॉर बोथ द गर्ल्स। निकिता वन द चैलेंज, वी आर सो हैप्पी क्योंकि वो हमारे ग्रुप से थी। बट अदिति ने भी चैलेंज जीत लिया, तो बहुत डर लग रहा था कि अगर निकिता के पास पावर आती है तो पावर अदिति के पास भी आएगी,
So happy, sad situation it was. आपने कल भी इतना अच्छा परफॉर्म किया, आज भी इतना अच्छा किया. I'm really proud of you, yeah. It's good. What do you think about this connection? जो भी हमारे बीच में बन रहा है. I think it's like forming. है ना? It's happening ना? Yeah, I'm starting to like you a bit. Same here. You're really a good performer. We have to like perform the next task, no matter what. Definitely, and we will win. और हम फिर उसके बाद golden villa जाएंगे. है ना? That's a priority. Yes. That smile on his face after I won, वो देख के मुझे बहुत खुशी मिली and I was really happy that he was happy for me. So I kind of like him, I guess. दो सेशन के पहले गोल्डन चैलेंज में परफॉर्म करने का चांस मिलता है बराबर ना मतलब कल स्वाप भी कर सकते हैं वो बोलेंगे कि गोल्डन वाले को किसी को तो चैलेंज करो उसमें हम लोग मैंने बोला कि अपन तो इसको करेंगे ना योमेश को करेंगे योमेश को निकालेंगे अपन वहाँ से बाहर तो वैसे भी कुछ नहीं कर रहा बैठा बैठा कुछ भी नहीं कर रहा है साथ करो और अगर सिल्वर विला में सिल्वर होता है ना जैसा गेम बोलो खेल रहा ना तो मैं तुमको चैलेंज करूंगा मैं और पता कैसे करूं अगर हारे तो फिर हम दोनों में से कोई तो मतलब ये होएगा ना एक काम करते हैं ना सुनो सिंपल मैं और पलक करते कर परफॉर्म हां वो जो चैलेंज था उसमें पावर से ज्यादा दिमाग का खेल था वो और शायद उन्होंने दिमाग थोड़ा सा कम लगाया अपना अगर वो दिमाग ज्यादा लगाती तो मे बी वो आज वो चैलेंज जीत चुकी होती और हम लोग डंपिंग जोन में नहीं होते मैं पहले एक बार दिखना चाह रहा था इसके साथ एक चैलेंज करके कि ये कैसे परफॉर्म करती है बट भाई इसने तो भाई काट डाला इधर काटा ठीक है तुमने सॉरी बोला ना एवरीबॉडी हां तुमने सॉरी बोला ना एक मेरे को बोला बाकी सब लड़कों को बोला मैंने वहां पे जेन्युइन बोला सॉरी बोला और मैंने पर्पसली नहीं किया था ठीक है ना यश एक अपना जाऊंगी फिर तेनू इन्हें काट देता इदां या उदां अब तक शिवम ने एक भी परफॉर्मेंस दी नहीं थी अपनी वो जो भी बच रहा था वो अपने फ्रेंड्स की वजह से बच रहा था एंड ही वाज क्वेश्चनिंग माय परफॉर्मेंस इवन आफ्टर कमिंग ऑन टॉप 3 सो दैट वाज डिसअपॉइंटिंग एंड तभी मैंने तो मुंह पे कुछ कहा नहीं मैं बोला हाँ भाई जा कल तुझे जिसके साथ परफॉर्म करना है तुझे पलक के साथ नहीं करना है कल ले जाके मुझे फर्क नहीं पड़ता एंड मैंने इस बार सोच लिया था कि अगर ये बंदा मुझसे परफॉर्म करे नहीं करे मैं किसी और को ढूंढ के अपने आप को इस गेम में रख लूंगी